नमस्कार दोस्तों, आपका अपनी ढोली एजुकेशन हब चैनल में स्वागत है। और अभी एक अपडेट आ रहा है, जो अपडेट मैं आपको देने जा रहा हूं, जो RMSSB बोर्ड की तरफ से अपडेट है। तो आप इस चैनल पे अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके सामने जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आज का जो मुख्य अपडेट है वो आपको मैं बताने जा रहा हूँ। एक बार ध्यान करके देख लीजिएगा ताकि किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं हो। आज का अपडेट ये है दोस्तों कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने लिपिक ग्रेड सेकंड की जो एग्ज़ाम हुआ था उसकी सेकंड ऑनलाइन परीक्षा के संबंध में दिशा निर्देश दिए हैं। उनके दिशा निर्देश ये है कि ऑनलाइन लिपिक ग्रेड सेकंड परीक्षा 2018 के द्वितीय चरण की टाइपिंग टेस्ट परीक्षा हेतु आयोग द्वारा कंप्यूटर अवेलेबल कराने जाने के एवज में कंप्यूटर शुल्क है वो 200 रुपये आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध होने पर लिपिक ग्रेड सेकंड परीक्षा के अंतर्गत उपलब्ध लिंक का चयन कर ऑनलाइन जमा करावे। ये अभ्यर्थी स्वयं की सेवा विभाग प्राथमिकता क्रम को भरना सुनिश्चित करे। एवं अभ्यर्थियों के लिए अन्य अनुदेश निम्नानुसार है। जो और भी इसमें दिए गए निर्देश वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि अभ्यर्थी की गति या दक्षता परीक्षा के लिए निर्धारित समय सारणी के अनुसार 1 घंटे पूर्व परीक्षा स्थल पर अपनी उपस्थिति देवे, ताकि उन्हें परीक्षा से पूर्व परीक्षा संबंधी ब्रीफिंग दी जा सके और उनकी जिज्ञासाओं का समाधान किया जा सके। इसके लिए परीक्षा कक्ष में जाने से पूर्व निर्धारित ब्रीफिंग कक्ष में उपस्थित हो। यदि ब्रीफिंग कक्ष में स्थान का अभाव हो तो आप निर्धारित स्थान पर बैठकर प्रतीक्षा करें। इसके बाद इन्होंने आगे कहा है कि आशा है आपने ऑनलाइन परीक्षा के संबंध में आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध मॉक टेस्ट को देख लिया होगा और उसकी प्रक्रिया को समझ लिया होगा। फिर भी यदि किसी बिंदु पर आपको अस्पष्टता है तो ब्रीफिंग के समय आप उसका समाधान कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप जो इनकी वेबसाइट है उस पर जाके आप एक जो मॉक टेस्ट है उसको दे लीजिए कि किस प्रकार से टाइपिंग करनी है। और फिर भी आपको समझ में नहीं आए तो आप जब ब्रीफिंग रूम में वहाँ पे जाए तो वहाँ आप पूछ सकते हैं, कहीं भी प्रॉब्लम नहीं है। अब 3 नंबर बिंदु में कहा गया है कि यदि आपके मॉक टेस्ट को पहले से नहीं देखा है तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है और आप ब्रीफिंग में इस प्रक्रिया को समझ सकते हैं। परीक्षा कक्ष में भी किसी समय कोई दिक्कत आने पर समाधान के लिए समुचित कार्मिक उपलब्ध रहेंगे। अब पॉइंट नंबर 4 में कहा गया कि लिपिक ग्रेड सेकंड प्रथम फेज परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को द्वितीय चरण में कंप्यूटर पर प्रायोगिक परीक्षा हेतु उपस्थित होना होगा। यह परीक्षा कंप्यूटर पर ऑनलाइन ली जाएगी, जिसमें प्रश्न पत्र ऑनलाइन अवेलेबल होंगे। प्रायोगिक परीक्षा के अंतर्गत प्रश्न पत्र 4 भागों में होंगे। इस प्रकार से होंगे, जो आपको दिखा देता हूँ। इसमें ये होगा दोस्तों कि जो पहला है वो होगा हिंदी गति परीक्षण। अब हिंदी का गति परीक्षण होगा 10 मिनट का। 10 मिनट का जो हिंदी का गति परीक्षण होगा उसके अंदर आपको 25 अंक होंगे और अर्हता हेतु न्यूनतम मार्क्स होंगे, वो 9 नंबर लेने होंगे आपको। इसी प्रकार दोस्तों आपको सेम अंग्रेजी का प्रोसेस रहेगा। और इसके बाद हिंदी की दक्षता परीक्षण होगी। उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर होगा दोस्तों कि आपको 10 मिनट का समय दिया जाएगा, अंक 25 दिए जाएंगे और अर्हता हेतु न्यूनतम 9 अंक लेने होंगे। इसके अंदर दोस्तों इसको बोलते हैं इफ़िशिएंसी टेस्ट होता है, वो देखा जाएगा। और इन दो जो ऊपर दी गई है आपकी, इनमें आपकी टाइपिंग स्पीड देखी जाएगी। फिर इसी प्रकार भी इंग्लिश की इफ़िशिएंसी का टेस्ट होगा, उसमें भी न्यूनतम मार्क्स 9 होंगे और मैक्सिमम मार्क्स दोस्तों ये दे रखे हैं सारे 25-25 अंक के होंगे। तो कुल मिला के ये 100 नंबर का एग्ज़ाम होगा। अब कुछ 5 नंबर पॉइंट में दे रखे हैं कि परीक्षा के संबंध में सामान्य नियम, प्रश्न पत्र के स्वरूप, परीक्षा की प्रक्रिया, मूल्यांकन संबंधी मानदंड, अभ्यर्थियों के लिए दिशा निर्देश इस प्रकार से होंगे। नोट, प्रश्न पत्र के स्वरूप व अंकों का विभाजन व मूल्यांकन संबंधी अन्य मानदंड आयोग द्वारा बाद में भी तय किए जा सकते हैं। उनको अथॉरिटी है कि वो बाद में भी मानदंड उनके तय कर सकते हैं। अब गति परीक्षण के बारे में देखना कि स्पीड टेस्ट किस प्रकार से होगा। तो स्पीड टेस्ट के बारे में दोस्तों इन्होंने बताया है। पॉइंट नंबर 6 मैं आपको दिखा देता हूँ। इन्होंने बताया दोस्तों कि अभ्यर्थियों को दोनों भाषाओं में प्रश्न पत्र
परिच्छेद को लाइनवार प्रदर्शित किया जाएगा एवं अभ्यर्थियों को लाइनवार ही टाइप करना होगा। अंग्रेजी में परिच्छेद 500 शब्दों में होगा, अंग्रेजी में दोस्तों 500 शब्दों में होगा, और हिंदी के अंदर जो परिच्छेद होगा वो 400 में होगा। अब अंग्रेजी में प्रत्येक सही जो 100 शब्द होंगे उनके दोस्तों 5 अंक दिए जाएंगे, और इसी प्रकार हिंदी के अंदर आपके 80 शब्द सही होंगे तो उनके 5 अंक दिए जाएंगे। अब पॉइंट नंबर 8 में क्या कहते हैं दोस्तों, दक्षता परीक्षा की मूल्यांकन प्रक्रिया में केवल उन्हीं अभ्यर्थियों को सम्मिलित किया जाएगा जो गति परीक्षण में उक्तानुसार न्यूनतम अर्हता प्राप्त कर लेंगे। जैसे इन्होंने 9 नंबर का क्राइटेरिया रखा है तो उन्हीं को मूल्यांकन के अंदर शामिल किया जाएगा। अभ्यर्थियों के मूल्यांकन हेतु अंक की गणना प्रक्रिया में कतिपय सामान्य त्रुटियों में अंक नहीं दिए जाएंगे, जिसकी सूची निम्नानुसार है। तो अब आगे इन्होंने दिखाया है कि गलत वर्ण शब्द या अंक लिखना, वर्ण शब्दों या अंकों का छूटना, वर्ण शब्दों अंकों या व्यक्ति की पुनरावृत्ति करना, विराम चिन्हों का यथावत प्रयोग नहीं करना, शब्द अंतराल में त्रुटि करना, अंग्रेजी में कैपिटल या स्मॉल लेटर का यथावत प्रयोग नहीं करना, हिंदी में मात्राओं का यथावत प्रयोग नहीं करना। फिर क्या है, मात्राओं में की गई अनावश्यक आवृत्ति जो कि दिखने में नज़र नहीं आती किंतु कंप्यूटर गलत बताता है। उदाहरण के लिए जैसे स्कूल, इसमें स्कूल इस प्रकार जो दिए को ही सही माना जाएगा। या फिर वर्णों का टंकन उचित प्रकार से नहीं करना, जैसे इस प्रकार लिखा हो, इस प्रकार लिखा हो तो उसमें फिर गलत माना जाएगा। अब दक्षता परीक्षण जो इफ़िशिएंसी टेस्ट होगा दोस्तों, उसके अंदर इसमें पॉइंट 9 में बताया कि इस भाग के अंतर्गत अभ्यर्थियों को दोनों भाषाओं में प्रश्न पत्र सारणी जो स्पीड टेबल है के रूप में दिए जाएंगे, जिनमें आंकड़ों का अंकन जो डाटा एंट्री है डाटा दिया जाएगा एवं सूत्र समायोजन करते हुए सामान्य कार्यालय योग्य आधारित प्रश्नों जैसे योग हो गया, औसत हो गया, प्रतिशत हो गया आदि की गणना को दर्शाया होगा। इस भाग के प्रत्येक भाषा में कुल अंक 25 होंगे दोस्तों, और इसके लिए 10 मिनट का समय दिया जाएगा। अब इन्होंने पॉइंट नंबर 10 में दिशा निर्देश दे रखे कि अंग्रेजी टाइप के लिए प्रचलित फ़ॉन्ट का प्रयोग किया जाएगा तथा हिंदी टाइपिंग के लिए स्टैंडर्ड कीबोर्ड एवं देवली 010 फ़ॉन्ट का प्रयोग किया जाएगा। अभी इन्होंने हिंदी का कीबोर्ड दिखा रखा है तो आप देख लीजिए दोस्तों, इस प्रकार का होगा हिंदी का कीबोर्ड, ये दिखा रखा है, आप इसको देख लीजिए आराम से, इस प्रकार का कीबोर्ड होगा। इसके बाद इन्होंने नोट करके दे रखा है कि यह कीबोर्ड केवल दृष्टांत रूप है, इसमें कम एक्सेल 010 फ़ॉन्ट के अनुरूप चेक कर लेवे कि बोर्ड की कुछ कीज देवली 010 फ़ॉन्ट के अनुरूप दृष्टता से भिन्न हो सकती है। और इसके बाद इन्होंने पॉइंट नंबर 11 में कहा है कि अभ्यर्थी को चारों प्रश्न पत्रों में दोनों भाषाओं की गति व दक्षता परीक्षण की परीक्षा देना अनिवार्य है, अन्यथा वह अनुत्तीर्ण माना जाएगा। ये सूचना थी दोस्तों। 12 नंबर पॉइंट में इन्होंने कहा है परीक्षा शुरू होने से पहले अभ्यर्थी को दिए गए निर्देशों ध्यानपूर्वक अध्ययन कर लेना चाहिए तथा अपनी वास्तव सूचना की प्रविष्टियां कंप्यूटर पर ध्यानपूर्वक करें। ये थी दोस्तों आज की सूचना। अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके सामने जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी सूचना मिल सके। 22 नंबर पॉइंट देखिए, परीक्षा के दौरान कंट्रोल की का उपयोग नहीं करें, बैक स्पेस की का उपयोग किया जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ इन्होंने दे रखा है, ये चीज़ ज़रूर देखिए आप कि एक तो कंट्रोल की का उपयोग ना करें और बैक स्पेस की का उपयोग किया जा सकता है। और इन्होंने 21 नंबर में कहा कि पूर्व दिशा निर्देश में दिया गया है कि कीबोर्ड एक उदाहरण हेतु उपयोग में लिया गया था, आपको देवली 010 हिंदी फॉन्ट में ही हिंदी परीक्षा हेतु उपयोग करना है। 23 नंबर पॉइंट में कहा है कि एक्सेल जैसी दिखने वाली टेबल में आपको डेटा एंट्री करनी है, वह फॉर्मूले वाले स्थान पर सूत्र लिखने के निर्देश दिया गया है। परीक्षा में यथा संभव किसी शॉर्टकट की का प्रयोग नहीं करें। पूरी ऑनलाइन परीक्षा में माउस का उपयोग आवश्यक होने पर किया जा सकता है। सॉफ्टवेयर के उपयोग हेतु दिशा निर्देश इस प्रकार है, तो आप इनको देख लीजिए और एक बार आप पूरी सूचना को ध्यान से दोबारा रीड कर लीजिएगा ताकि किसी भी प्रकार की त्रुटि ना हो। और वीडियो फास्ट लगे तो पॉज करके देख लीजिएगा दोस्तों।